Good morning everyone. Today we are going to start with a new topic, that is molecular geometry. What is molecular geometry first of all? The phenomena of mixing of atomic orbital belonging to same shell of an atom having slightly different energy so that redistribution of energy takes place between them, resulting in formation of equal number of new orbital of equal energy and identical shape called hybrid orbital, and the process is called hybridization. So, dekhiye hybridization kya hai? The phenomena of mixing of atomic orbital. Aapne kisi bhi atom ke atomic orbitals liye. Atomic orbitals ko aap kya kar rahe hain? Aap mix kar rahe hain. Theek hai, mixing ki aapne to the same shell. Aur jo atomic orbital aap mix kar rahe hain, wo jo atomic orbital hain, wo aapke same shell ke hone chahiye. Means agar second shell ke aap select kar rahe hain to 2s aur 2p ko aap mix kar sakte hain. Agar third shell ke aap select kar rahe hain to 3s, 3p, 3d ko aap mix kar sakte hain. Aisa nahi hoga ki ek atomic orbital aapne second shell ka le liya, dusra atomic orbital aap third shell ka lenge. Aisa nahi hai. Same shell ke hone chahiye. Having slightly different energy, unke energy mein thoda sa difference hoga kyunki koi s orbital se belong karta hai, koi aapka p orbital se belong kar raha hoga. To hybridization karenge aap, hybridization se kya hoga? So that redistribution of energy takes place. Hybridization ke baad un atomic orbitals ki energy redistribute ho jayegi, resulting in formation of equal number of new orbital. Jo new hybrid orbital banenge, wo utne hi banenge jitne atomic orbitals aapne mix kiye hain. Aur jo naye hybrid orbital banenge, they are having equal energy and identical shape, और उन सब की identical shape होगी. इन नए orbitals को हम hybrid orbitals बोलते हैं और process को हम hybridization बोलते हैं. Done. देखिए, आपने atomic orbitals को mix किया. Atomic orbitals जो थे, they belong to same shell. वो सभी same shell के थे. Before mixing, उनके energy में slightly difference था. But when you mix them together, they form new orbital which are having the same energy. जिनकी energy भी same होगी, shape भी same होगी. उन new orbitals को we call them as hybrid orbital and the process is called hybridization. अब देखिए, जैसे हमने एक s orbital ले लिया, एक हमने p का लिया. p में 3 orbital हैं हमारे पास, px, py और pz. हमने इन चार ऑर्बिटल्स को मिक्स किया, s और तीन p के ऑर्बिटल, तो चार एटॉमिक ऑर्बिटल को मिक्स कर रहे हो आप, तो चार ही हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे. एक ये बना आपका, एक ये बन सकता है, एक ये बनेगा और एक ये बनेगा. हाइब्रिड ऑर्बिटल की शेप कुछ इस तरह से होती है कि एक लोब आप बड़ी दिखाएंगे, एक लोब आप छोटी दिखाएंगे. अब ये जो नए चार हाइब्रिड ऑर्बिटल बने, इन सब की एनर्जी भी सेम होगी और इन सब की शेप भी सेम होगी. ठीक है, अब हम ये करेंगे कि आप हाइब्रिडाइजेशन प्रिडिक्ट कैसे करते हो. कि मैंने आपको कोई भी मॉलिक्यूल दे दिया और मैं आपको कहती हूँ कि इसकी हाइब्रिडाइजेशन बताइए, तो आप उसकी हाइब्रिडाइजेशन कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं. ठीक है, वी विल स्टडी दिस. तो नेक्स्ट इज प्रिडिक्शन ऑफ हाइब्रिडाइजेशन. प्रिडिक्शन ऑफ हाइब्रिडाइजेशन. इस प्रिडिक्शन ऑफ हाइब्रिडाइजेशन के देखिए कुछ स्टेप्स हैं. मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ कि आप कैसे हाइब्रिडाइजेशन प्रिडिक्ट कर सकते हैं. पहले तो आप जो भी आपने मॉलिक्यूल सिलेक्ट किया जिसके आप हाइब्रिडाइजेशन निकालना चाहते हैं, काउंट द टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन इन दैट. काउंट द टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स. काउंट द टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन मतलब सबसे बाहर वाली शेल में जो इलेक्ट्रॉन है वो आपने काउंट करने हैं कितने हैं. इफ टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन इज लेस देन 8, इफ टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स
If total number of valence electrons is less than 8, 8 से अगर वो कम है तो आप क्या करेंगे, then divide it by 2, ठीक है. सेकेंड स्टेप ये, इफ टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इफ टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज ग्रेटर देन 8, जरूरी तो नहीं ना कि वो हमेशा 8 से कम आएंगे, इज ग्रेटर देन 8, अगर 8 से ज्यादा हो जाते हैं तो आप क्या करेंगे, then divide it by 8, तो आप उसे 8 से डिवाइड करेंगे. ठीक है, यहां तक. अगर टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन आपके लेस देन 8 आ रहे हैं तो 2 से डिवाइड करिए, अगर टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन ग्रेटर देन 8 आ रहे हैं तो आप उसे 8 से डिवाइड करिए. ठीक है, फिर आप रिमाइंडर देखिए कि रिमाइंडर क्या बच रहा है आपका डिवाइड करने के बाद. इफ मैक्सिमम रिमाइंडर comes out to be more than 1, अगर 1 से ज्यादा आता है रिमाइंडर आपका, ठीक है, अगर 1 से ज्यादा आता है तो आप क्या करेंगे, then again divide the remainder by 2. तो आपने क्या करना है कि जो आपका रिमाइंडर है उसको आप एक बार फिर से डिजिट 2 से डिवाइड कर देंगे. ठीक है, फिर चलिए, आपने फिर से उसको 2 से डिवाइड कर दिया. अब क्या रिजल्ट निकालने के लिए आप क्या करेंगे, रिजल्ट निकालने के लिए क्वोशेंट ऑफ फर्स्ट डिवीजर, क्वोशेंट ऑफ फर्स्ट डिवीजर प्लस क्वोशेंट ऑफ सेकेंड डिवीजर, इन दोनों को ऐड करके प्लस में रिमाइंडर को भी ऐड कर दीजिए, प्लस रिमाइंडर, और फिर देखिए कि आपका सम क्या आया. ठीक है, क्वोशेंट ऑफ फर्स्ट डिवीजर प्लस क्वोशेंट ऑफ सेकेंड डिवीजर प्लस रिमाइंडर कर देंगे आप, तो आपका जो रिजल्ट आएगा अब आप उसके बेस पे हाइब्रिडाइजेशन बता सकते हैं. कैसे भाई, अब उसके बेस पे कैसे बताएंगे आप, देखिए रिजल्ट आपका इन सबको सम करने के बाद अगर आपका रिजल्ट आता है 2 तो आपकी हाइब्रिडाइजेशन होगी sp. डन. अगर आपका रिजल्ट आता है 3 तो हाइब्रिडाइजेशन आपकी क्या हो जाएगी, sp2. अगर आपका रिजल्ट आता है 4 तो हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगी sp3. अगर आपका रिजल्ट आता है 5 तो हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगी sp3d. अगर आता है 6 तो हो जाएगी sp3d2. और अगर आपका आंसर आता है 7 तो आपकी हाइब्रिडाइजेशन होगी sp3d3. डन. रिजल्ट अगर 2 है तो हाइब्रिडाइजेशन sp है, रिजल्ट अगर 3 है तो हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, रिजल्ट अगर 4 है तो हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, रिजल्ट अगर 5 है तो हाइब्रिडाइजेशन sp3d1 है, अगर 6 है तो sp3d2 है, और अगर 7 है तो sp3d3 है. अब आपके सिलेबस में है कुछ एग्जाम्पल्स मॉलिकुलर ज्योमेट्री के जो मैं 1x1 डिस्कस कर रही हूं. देखिए फर्स्ट जो है आपके सिलेबस में दैट इज CCl4 कार्बन टेट्रा क्लोराइड. ठीक है, कार्बन टेट्रा क्लोराइड में आपकी हाइब्रिडाइजेशन आप जब कैलकुलेट करेंगे तो आप देखिएगा sp3 हाइब्रिडाइजेशन आ रही होगी क्योंकि आपका जो रिजल्ट आएगा वो 4 आएगा. ठीक, अब इसमें sp3 हाइब्रिडाइजेशन आपको पता लगी, इन हाइब्रिडाइजेशन इसमें क्या होगा, sp3 का मतलब क्या है कि एक s ऑर्बिटल और 1s और 3
पी ऑर्बिटल्स जो हैं, 3p ऑर्बिटल्स आपस में मिक्स होंगे और चार नए हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे। वैसे भी देखिए मैं आपको एक बार समझाती हूँ, अगर आप उस तरीके से नहीं जा रहे हैं कि रिजल्ट कैलकुलेट करें तो क्या कार्बन है आपके पास, कार्बन का एटॉमिक नंबर 6, कॉन्फिगरेशन आप लिखेंगे 1s2 2s2 2p2। तो वैलेंस शेल की अगर मैं बात करूं तो ग्राउंड स्टेट में आपके पास क्या है कि 2s में आपके पास 2 इलेक्ट्रॉन है और 2p में आपके पास 2 इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, यही है ग्राउंड स्टेट में। अब एक्साइटेड स्टेट में क्या होगा कि ये जो आपका एक इलेक्ट्रॉन s में है ये जंप करके p में चला जाएगा, ठीक है। एक्साइटेड स्टेट में आपकी कॉन्फिगरेशन इस तरह से लिखी जाती है कि s में एक इलेक्ट्रॉन और p में एक इलेक्ट्रॉन जंप करके चला गया जहां पे वेकेंट ऑर्बिटल था, ये है एक्साइटेड स्टेट। डन। अब ये एक 2s ऑर्बिटल और ये 3 2p ऑर्बिटल, तो ये आपस में चारों एटॉमिक ऑर्बिटल्स मिक्स होंगे। कौन कौन से एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स हो रहे हैं, एक आपका s मिक्स हो रहा है, एक आपका px, एक आपका py और एक आपका pz, मतलब 3p एटॉमिक ऑर्बिटल और एक s एटॉमिक ऑर्बिटल, टोटल मिला के 4 एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स होंगे और इससे क्या बनेगा आपका 4 हाइब्रिड मॉलिक्यूलर 4 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे आपके, 4 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, ठीक है जी। तो 4 हाइब्रिड ऑर्बिटल जो बनेंगे, मैंने अभी आपको शेप बताई थी कि हाइब्रिड ऑर्बिटल की क्या शेप होती है, एक लोब बड़ी होती है और एक लोब छोटी होती है। तो ये आ गया आपका एक, एक आ गया आपका दूसरे वाला ये हाइब्रिड ऑर्बिटल, तीसरे वाला आपका ये रहेगा और चौथे वाला ये रहेगा। तो ये 4 हाइब्रिड ऑर्बिटल जो हैं ये एक दूसरे को टेट्राहेड्रली अरेंज करेंगे ताकि इनमें मिनिमम रिपल्शन हो, ठीक है, और ये एज फार एज पॉसिबल एक दूसरे से अरेंज हो जाएं, ठीक है जी। हाँ जी, अब ये कार्बन के 4 एटॉमिक ऑर्बिटल्स ने मिक्स होके 4 अपने हाइब्रिड ऑर्बिटल तो बना लिए, ठीक है, 4 हाइब्रिड ऑर्बिटल बना लिए और चारों हाइब्रिड ऑर्बिटल में आपने देखा हो तो एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट था, तो हम इसमें एक एक इलेक्ट्रॉन डाल दें चारों के अंदर। ये जो आपने एक एक इलेक्ट्रॉन डाला ये कौन सा था, जो कार्बन के अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट था, हाइब्रिड ऑर्बिटल में आ गया। अब ये हो गया सी। अब आपके पास क्या है, सीएल हैं 4। सीएल क्या होता है आपका, क्लोरीन, क्लोरीन एटॉमिक नंबर 17। कॉन्फिगरेशन अगर आप इसके लिखेंगे 1s2 2s2 फिर उसके बाद 2p6 3s2 3p5 2 to 4 और 6 10 12 17, हो गए 17 इलेक्ट्रॉन। अब आप इसकी वैलेंस शेल अगर देखने जाएंगे क्लोरीन की, तो आपके पास क्या है, 3s में 2 इलेक्ट्रॉन है और 3p में 5 इलेक्ट्रॉन है, ठीक है जी, 3p में 5 इलेक्ट्रॉन है। अब इसके पास एक p ऑर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है जो कि किसी के साथ भी बॉन्ड बनाने के लिए अवेलेबल है, तो ये क्या करेगा, ये एक क्लोरीन आएगा कार्बन के पास अपना एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन लेके, क्योंकि वो पी ऑर्बिटल में प्रेजेंट है, पी ऑर्बिटल अपना एक लेके आया इलेक्ट्रॉन कार्बन के पास और वो डोनेट करके कहता है मैं आपके साथ बॉन्ड बनाने के लिए तैयार हूं। तो इसने क्लोरीन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया, एक यहाँ पे कार्बन का था, 2 इलेक्ट्रॉन ने मिलकर बॉन्ड फॉर्मेशन हो गई और ये एक क्लोरीन के साथ बॉन्ड बन गया। ऐसे ही दूसरे हाइब्रिड ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन था, यहाँ पे एक क्लोरीन आया अपना एक इलेक्ट्रॉन लेके, इसने इसको दिया और इन दोनों ने मिलके बॉन्ड बना लिया। फिर तीसरा क्लोरीन आया, वो भी अपना इलेक्ट्रॉन लेके आया, उसने यहाँ पे इस हाइब्रिड ऑर्बिटल को दिया और बन गया बॉन्ड। ऐसे ही चौथा क्लोरीन आया, उसने भी दिया और ये हमारा यहाँ पे बॉन्ड बन गया। तो इस तरह से देखिए
चार क्लोरीन एक कार्बन से अटैच हुए और आपका सेंटर में एक कार्बन है, उससे चार क्लोरीन ने बॉन्ड बनाया और हमारा CCl4 बना विद sp3 हाइब्रिडाइजेशन हैविंग फोर हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, और इसकी जो शेप होगी दैट इज टेट्राहेड्रल, और जो इसमें आपका बॉन्ड एंगल होगा दैट वुड बी 109 डिग्री एंड 28 मिनट्स। ठीक है, डन। यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत है तो यू कैन व्हाट्सएप मी, डन। हां जी, होपफुली इट्स क्लियर टू एवरीवन।